Welcome to this blog edition of Urban Tales. I am Jagdish Singh Sajwan, and right now I am at Chandigarh Botanical Garden and Nature Park, which is basically situated in the almost western periphery of Chandigarh. And right now, this is the venue for two-day uh, event titled as BioSpectacle 2023. Basically, this is a two-day event dedicated to spread the awareness about the biodiversity and the environmental educations. And in the backdrop, you can just see the host of the crowd of the school students who are participating in this event. And this is basically a Chandigarh Botanical Garden and Nature Park. The total area of this Chandigarh Botanical Garden is approximately 176 acres, and it is basically situated in the western periphery of Chandigarh. And you can see in the backdrop school student who are participating in this two-day event, which is titled as BioSpectacle 2023, which is being organized by Environmental Change Cell, a Department of Environment, Chandigarh Administration. This spread over an area of 176 acre. Basically, this is a part of Patiala Reserve Forest area, and this full setup of this is Chandigarh Botanical Garden plus Dhas Lake and the Patiala Reserve Forest. Basically, this whole chunk of land collectively constitute towards a very biodiversified ecosystem. And this is almost the western periphery of Chandigarh, and on the eastern side there is a seasonal rival that is called Patiala Ki Rao, and if you just proceed toward the eastern side, there is a Patiala Ki Rao Reserve Forest area, and after that you just came across Punjab University campus. So basically the main gate of this particular Chandigarh Botanical Garden lies on the extension of Madhyam Marg when you start going towards the western side along the side of Madhyam Marg. So basically after crossing PGI, then you just cross a very suburban locality that is called Khudda Laura, and the main gate of this Chandigarh Botanical Garden lies on the extension of Madhyam Marg. Yes. Welcome to this blog edition of Urban Tales once again, and right now, as I have already told you that I'm standing at Chandigarh Botanical Garden and Nature Park, and this garden is basically situated in the western periphery of Chandigarh, and almost in the northern western direction. And the total area of this garden is approximately 176 acres, and this garden, along with this Patiala Reserve Forest and the Dhas Lake, it is basically a part of Patiala Reserve Forest in the larger context. And in the backdrop, we are just seeing the host of crowd of students which are just participating in the two-day event, which is titled as BioSpectacle 2023, and it is being held from 27th October, that is from today onward, and it will continue tomorrow also. And it's being organized by Climate Change Cell, Department of Environment, Chandigarh Administration, in association with Swar Mani Youth Welfare Association, Chandigarh. And in the backdrop, you can just see the main administrative building of this botanical garden. This is the main administrative block, and this garden consists of approximately 20 sections. तो प्लीज वो अपने बच्चों का हेलो हेलो प्लीज ये मेरी हम्बल रिक्वेस्ट है, क्योंकि आज जब खाना खुल जाएगा तो जब in the backdrop, you can just seeing the main administrative block of this botanical garden Chandigarh, and basically this garden consists of approximately 20 sections where different kind of flora has been arranged as per their species and their class or genre. And earlier it was started with 15 sections, but later on it was extended. 5 more sections were added to this Chandigarh Botanical Garden, and the latest addition to this section is Bonsai Park. And there is also a particular area dedicated to the popularization of solar energy, and this is being maintained by Department of Science and Technology, and where they are just demonstrating a different type of renewable
sources of energy, along with some very interesting experiment related with the physics, which is part of basically their curriculum also. That is for Urban Chandigarh. मैजिक शो हो रहा है, सभी बच्चे जो भी स्टॉल्स के आसपास खड़े हैं अपने टीचर्स देखते स्टॉल के पास, जो भी बच्चा अगर कुछ नहीं कर रहा है तो उसे जो है मैजिक शो के लिए स्टेज के पास भेजें। अपने स्टॉल्स के आसपास देखिए, अगर जो भी बच्चा खाली खड़ा है तो उसे जो है स्टेज के पास मैजिक शो के लिए भेजें। टीचर से मेरी रिक्वेस्ट है, सभी जो स्टॉल के आसपास है जो भी खड़े हैं देखिए, अगर जो भी बच्चा खड़ा है ऐसे ही तो उसे मैजिक शो के लिए स्टेज के पास भेजें। इसके अंदर सेट डाल के और उसको ऐसे नेकलेस बना सकते हो, उसको इससे पेंट भी कर सकते हो। अच्छा, मतलब ये थीम बेसिकली एनवायरनमेंट से रिलेटेड है। बच्चा रिफ्रेशमेंट लेकर खाता, प्लीज मुझे ना नजर आए, 1 से 2 बजे रिफ्रेशमेंट का टाइम है। सभी बच्चे मैजिक शो के लिए जल्दी। सर ये क्या चीज है? ये पजल है सर, ये थोड़ी देर बाद। अभी वो टी ब्रेक है, टी ब्रेक है। एवरीबॉडी प्लीज आराम से आराम से आराम से। एंड वन इज दिस साइड प्लीज। एक इधर आ जाओ बेटा, एक इधर। क्या नाम क्या आपका? राजविंदर मेरे साथ हैं और आप आकांक्षा मेरे साथ हैं। और राजविंदर एक वो ग्रीन ये आपके लिए है। इस पर्स को जरा चेक करें, कोई चीज अगर यहाँ डालें तो यहाँ से निकलने का रास्ता तो नहीं, प्लीज। और ये आपके लिए, इसे जरा चेक करें, देखिए कोई पॉकेट तो नहीं बनाया इसमें। दोनों चीजों को चेक करने के बाद इस आइटम को दिखाने के लिए मुझे एक सोने का चेन चाहिए। सो आप में से कोई अपना सोने का चेन मुझे दे सकता है हमेशा हमेशा के लिए? मैं देख रहा हूं कईयों ने तो फटाफट दुपट्टा सेट कर लिया। ये एक नई नई दुल्हन बैठे हुए हैं, उन्होंने फटाफट यूं छुपा लिया क्योंकि मैं नहीं पहना हूं। थोड़ी देर के लिए मुझे एक चेन चाहिए, वापस दे देंगे आपको, हो सकता 2 भी मिल जाए आपको। डोंट वरी प्लीज। इफ यू हैव ए गोल्ड चेन थोड़ी देर के लिए मुझे दीजिएगा। हाँ जी मैडम, एक्सक्यूज मी, देखो जरा चाबी। छोटी है, दिखेगी नहीं, ले आई हूं जैसी भी थी। हाँ बिल्कुल वैसे चाहिए, इतना चाहिए, बिल्कुल एग्जैक्ट चीज लाए आप। जोरदार तालियों के साथ मैडम का एक बार स्वागत हो जाए। इनको पकड़ा दीजिए। और अब मैं चाहता हूं आपका ध्यान मेरे हाथों की ओर। भाई बात यह है, ये जिन्होंने चेन दिया है वो खास तौर पे अब मेरी और बच्चों की ओर ध्यान दें। पिछले दिनों मैंने अखबार में बोटान नहीं, हाँ ठीक है। अभी ना कैमरा होने में ओके होता फिर मैं हम लोगों ने चंडीगढ़ बोटानिकल गार्डन और नेचर पार्क में बायोस्पेक्टिकल व्हेन नेचर टेक द स्पॉटलाइट नाम का इवेंट ऑर्गेनाइज किया। इस इवेंट का मोटिव ये था कि बच्चों को हम नेचर में ले आके नेचर के बारे में बात करें और सिर्फ बात ही ना करें, उनको सिखाएं भी, जिससे वो अपने हाथों से जो है सस्टेनेबिलिटी रिलेटेड चीजें करके देखें ताकि वो उसको अपने दिन प्रतिदिन के रूटीन में यूज कर सकें। तो इसमें हमने बहुत सारे वर्कशॉप्स लगाई जिसमें हमने इको फ्रेंडली पेन बनाना सिखाया, बच्चों को पौधे कैसे लगाते हैं वो सिखाया। हमने बच्चों को फेस टैटू से उनकी एंटरटेनमेंट किया, उनको मोटिवेट करने के लिए एनवायरनमेंट रिलेटेड। उसके साथ हमने पेपर बैग बनाना सिखाया, उनको क्लॉथ बैग बनाना सिखाया। इस तरह से बहुत सारी एक्टिविटीज चलती रही। दूसरी तरफ हमने बच्चों को एग्जीबिशन लगाई जिसमें चंडीगढ़ के बहुत माने हुए पेंटर्स जो हैं उन्होंने पेंटिंग करी एनवायरनमेंट के रिलेटेड और अपना कला का प्रदर्शन किया। फिर कोई भी फिजिकल फिटनेस जो है वो किसी भी एनवायरनमेंट से बहुत
अंदर तक जुड़ी हुई है। तो उसके लिए हमने 10 कदम नाम का गेम्स रखा, जिसमें बच्चे छोटी छोटी गेम्स खेल के खुद की फिटनेस लेवल को और बढ़ा सकते हैं। उसके साथ प्रदर्शनी लगी, प्रदर्शनी में जो है वेस्ट से वेल्थ के कॉन्सेप्ट पे प्रदर्शनी लगी, लाइफ के कॉन्सेप्ट पे प्रदर्शनी लगी, और उस ये सब कॉन्सेप्ट में हमने इस इवेंट को ऑर्गेनाइज किया। थैंक यू। ठीक है, थैंक यू। हाँ हाँ जी, ये जो लोगो बता रहे थे ये सर, ये लोगो जो है, इसमें जो अंदर आईज जो है, अर्थ जो है वो बना हुआ है, उसके आसपास जो है सस्टेनेबिलिटी गोल्स हैं हमारे, जो 17 सस्टेनेबिलिटी गोल्स यूएन ने दिए हैं। उसके अलावा जो इन्फिनिटी का साइन है वो रिसाइकलिंग को भी डिनोट करता है, जहां से शुरू हुआ वहीं खत्म होगा, सब जो भी है जहां से शुरू हुआ वहीं पे खत्म होगा। और जो ग्रे हॉर्नबिल है वो चंडीगढ़ का प्रतीक है, चंडीगढ़ की एनवायरमेंट सस्टेनेबिलिटी का प्रतीक है। तो ये बेसिकली किसी शॉर्ट फॉर्म में ये नहीं सर, ये बायो का मतलब बायो स्पेक्टिकल का बायो, बायो मतलब लाइफ, जीवन। ठीक है। यहाँ पे आप लोगों ने पूरा वन जो पौधे हैं, हमें जो वृक्ष है उसकी रक्षा हमें करनी चाहिए। दूसरी एक लाइन है, धरती को रखना हरा भरा, धरती को रखना हरा भरा, यह पावन धर्म हमारा है। यह पावन धर्म हमारा। बेस्ट आउट ऑफ फोटो फ्रेम। पर्यावरण ही हमारा जीवन है, हमारा जीवन पर्यावरण। एक दूसरे पेपर पेंसिल इसे लेके उसको पेपर का बना के उसमें सी डाल रहे हैं। All dear students who are running towards chairs, अगर बेटा टीचर आएंगे then you have to vacate these chairs. Why you are moving from the place where you are already settled well? मैम उधर जो आप प्लान How to mix soil. मैम ऐसे भाई खुश मत यार बीच में। अच्छा तेरा हाथ जरूर आता है। Sir, here. Okay. Otherwise, or you can write for yourself. What's your सब पीछे बच्चे हैं, उन्होंने कुछ कैप्शंस लिखे हुए हैं। Sir, now we want to have a picture with us. Everyone, all the students, please listen carefully. Volunteers, We have Vikas volunteers, please come. Ravani here. Vikas Ravani. एक बच्चे इस तरफ आ जाए। One of the boys. Thank you. Nice having you, sir. You can have it. अरे यार डिसिप्लिन कमेटी को बुलाया नहीं बस वो ठीक है।
मिलते हैं आपसे। थैंक यू। For one and all DJ. I was expecting for DJ actually. We will do that tomorrow, right? सर ये सारे वॉलंटियर्स हैं, हेल्पिंग हैंड्स हैं, जिन्होंने बहुत काम किया हमारे बीच में, प्रोग्राम ऑफिसर्स, और ये सारे हमारे हेल्पिंग हैंड्स हैं। यस प्लीज, आप आइडिया दीजिए कि नेक्स्ट टाइम क्या होना चाहिए। मेरा भी डीजे से ही रिलेटेड था। माय नेम इज निकिता, आई एम फ्रॉम जीसीजी 42। सो मेरे को ये बताना था कि जब हम डीजे और इतना अच्छा स्टेज हमने सेटअप करा है, तो बच्चों को हमें इनकरेज करना चाहिए कि वो अपना टैलेंट दिखाएं आके स्टेज पे। उनके लिए अच्छे से गाने प्रिपेयर करें और वो आके अपना टैलेंट दिखाएं, सारे बच्चे उनको इनकरेज करें, सारे टीचर्स। ऑन द स्पॉट, जैसे ऑन द स्पॉट हम बच्चों को इनकरेज कर रहे हैं कि वो आके अपना स्टेज पे टैलेंट दिखाएं जो आ रहे हैं वहाँ। Sir, first of all, I would like to congratulate sir. Sir, first of all, I would like to congratulate Department of Environment for this grand program. Sir, इसमें एक suggestion है कि next time whenever you will plan such a concerts in future, तो आप उसको sectionize कीजिए. You just make a section. If you want help from CPCC, I am from Chandigarh Pollution Control Committee, and you want any help from our side, so you just compartmentalize in air, water, noise, and you can make various different things so that you can tell students how to combat the pollution levels. If I am talking about, there is a air section. If you want to combat air pollution, what are the different effects which they can do at their homes? So that thing can be added in these sort of programs. Thank you. इधर आप दिख नहीं रहे। कि इतना अच्छा उसका रिस्पांस होगा, बहुत अच्छा रिस्पांस रहा। सुबह से 10 बजे से हमने ये प्रोग्राम शुरू किया और बच्चों ने बहुत सारी क्रिएटिव कंस्ट्रक्टिव चीज़ें बनाई। रीयूज रिसाइकिल के फंडामेंटल पे बहुत सारी चीज़ें बनाई गई। लोगों को पॉटरी बनाना सिखाया गया, कैसे पेन का इस्तेमाल हम सीड डिस्पर्सल के लिए यूज़ कर सकते हैं वो दिखाया गया, और किस तरह से हम सिंगल यूज़ प्लास्टिक को ख़त्म कर सकते हैं वो दिखाया गया। तो बहुत मज़ा आया, और सबसे अहम और सबसे इम्पोर्टेंट ये था कि जो बच्चे थे उन्होंने इसमें बहुत दिलो जान से पार्टिसिपेट किया। पूरा सुबह से लेकर शाम तक लोग यहाँ रहे और उन्होंने अपना कंट्रीब्यूशन दिया। मैं धन्यवाद देता हूँ उनके टीचर्स को भी जो उन सबको यहाँ तक लाए और जिन्होंने बहुत ही कंस्ट्रक्टिव तरीके से बच्चों को इन्वॉल्व करे। तो सर, जैसे आजकल के बच्चे जैसे मोबाइल पे रहते हैं, तो ये कैसे उनके लिए कैसे? हाँ, ये भी एक बात है कि इस तरह के आउटडोर इवेंट जो है वो अगर होते हैं तो उससे बच्चों का ध्यान मोबाइल से और इस तरह की जो इंडोर चीज़ें हैं उनसे हट के अपने आसपास के पेड़ पौधों पे जाता है, चीज़ों पे जाता है जो नेचुरल हैं। और हम चाहते हैं कि बॉटनिकल गार्डन का इस प्रकार का इस्तेमाल हो। चंडीगढ़ में अच्छा खासा 176 एकड़ की लैंड है ये, जो बेसिकली एजुकेशन, अवेयरनेस और रिसर्च के लिए बनाई गई है। तो हम चाहेंगे कि इस बॉटनिकल गार्डन को बड़े स्केल पे जो है स्टूडेंट्स और रिसर्चर्स जो हैं वो इस्तेमाल करें, और हम हमेशा उनका यहाँ स्वागत करेंगे। बायोडाइवर्सिटी को लेकर निकट भविष्य में कुछ इस तरह की संभावना है, कुछ स्पेसिफिक इसी तरह का प्रोग्राम जो बेसिकली केवल बायोडाइवर्सिटी अवेयरनेस को टारगेट करता है? हमारे हर प्रोग्राम में ये चीज़ तो इंटीग्रल पार्ट है ही है, बायोडाइवर्सिटी कंजर्वेशन।
हम नहीं चाहते कि एक कोई पर्टिकुलर चीज जो आपको अच्छी लगती हो, एक पौधा, एक फूल, एक जानवर, एक चिड़िया, कि हम उसी पे फोकस करें। हम चाहते हैं कि जो जो चीज़ आपके आसपास है, तितली से लेके, चिड़िया से लेके, जानवरों से, हिरन से लेके, और अलग अलग वैरायटी ऑफ प्लांट्स से लेके, सब चीज़ों का एक अलग महत्व है। और हर बार हम तो इसको एनफोर्स करते ही हैं, बोलते ही हैं कि नहीं, हम नेटिव प्लांट लगाएंगे और जितने भी मेरे आसपास वाइल्ड लाइफ और वाइल्ड एनिमल्स होंगे उनका हम प्रोटेक्शन करेंगे। और इसमें सर जैसे डिपार्टमेंट ऑफ साइंस एंड टेक्नोलॉजी के अंडर यहाँ पर एक एनर्जी पार्क है, स्टेट एनर्जी पार्क है। हाँ। तो कुछ इस तरह का जो इसका जो ऑप्टिमाइज यूज है, जो इंटरेक्शन है, मतलब लोकल स्टूडेंट या का होना चाहिए, मतलब। हाँ, ये इसका उसका पर्पस भी तो वही था ना कि बॉटनिकल गार्डन में आए लोग, बच्चे आए। सबसे पहले तो बच्चों को यहाँ तक लाना है, तो बच्चों को अगर हम पहले यहाँ तक ले आएंगे तो फिर वो एनर्जी पार्क भी जाएंगे, वो मेरे पौधे भी देखेंगे, वो मेरा कैक्टस भी देखेंगे, वो मेरा बोनसाई गार्डन भी देखेंगे। तो वो अलग अलग चीज़ें देखेंगे। पहली चीज़ है कि अपने एकेडमिक सेटअप से निकल के 2 घंटे वो बॉटनिकल गार्डन तक पहुँचे। और यही एक एफर्ट था आज कि हमने पूरे दिन, आज का पूरा दिन और कल का पूरा दिन हम ये बच्चों को ही देंगे। और बच्चे आएँ और उनके साथ साथ में उनके पेरेंट्स और उनसे जुड़ी हुई जो भी और संस्थाएं हैं वो सब आएँ और देखें कि बॉटनिकल गार्डन में क्या कुछ शिक्षा किया जा सकता है। थैंक यू सर। चलिए फिर अब to Srivastava sir too.